ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثات بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما अभी और आगे आगे बढ़कर घूम नहीं कर बैठे हैं, नमाज के वक्त संपत्ति की जा सकती है, पीछे खाली जगह छोड़ दें, खूब आगे आकर जमीन कर बैठे। हाजरी तारीफ और तौसीफ की तमाम किस्में अल्लाह रब्बुल आलमीन के रहमतों में दुरूद सलाम नाज़िल हुआ था कि आप रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد حضرت دو انتہائی ضروری اور اہم چیزیں آج خطبے میں آپ تک پہنچانے کا ارادہ ہے جو کہ بات تفصیل طلب ہے اور وقت محدود اور متعین ہے۔ اگر دو قسموں میں کیا جائے تو دو مہینے کے بعد یہ قسط آپ کے ذہن میں رہے نہ رہے کچھ نہیں پتا، تو میں چاہوں گا کہ کم لفظوں میں، مختصر لفظوں میں یہ باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں، لہذا آپ خصوصی توجہ کے ساتھ مختصر لفظوں میں باتیں سمجھنے کی کوشش کریں انشاءاللہ۔ سب سے پہلی چیز میں آپ تک سورہ کہف کی آیت نمبر 46 پہنچانا چاہوں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مال اور اولاد یہ دنیاوی زندگی کی زینت ہے، المال والبنون زینت الحیات الدنیا، مال و اولاد کی دنیاوی زندگی کی زینت ہے، بل باقیات الصالحات خیر عند ربک، اور جو نیکیاں ہیں باقی رہ جانے والی ہونے کی وجہ سے اللہ کے یہاں بہت زیادہ محبوب اور بہت پیارے۔ یعنی آپ کا مال یہی رہ جائے گا، آپ کی زندگی ختم ہوئی تو مال سے آپ کا تعلق ختم، اولاد آپ کی یہی رہ جائے گی، آپ کی زندگی ختم ہوگی، اولاد سے آپ کو یہ فائدہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی ساری ضرورتیں آپ کی وفات کے بعد بھی وہ پوری کر دیں۔ یعنی جب تک حیات ہے یہ دونوں چیزیں آپ کے لیے مفید ہیں، لیکن نیکیاں جو ہیں وہ اصل میں کام آنے والی ہی موت کے بعد، بل باقی الصالحات باقی رہنے والی نیکیاں خیر عند ربک۔ میں نے یہ آیت صرف اس لیے آپ تک پہنچائی ہے تاکہ ہم اور آپ یہ محسوس کر سکیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں احساس دلایا کہ مال اور اولاد بھی آپ کے لیے ضروری ہے اور نیکیاں بھی آپ کے لیے ضروری ہیں۔ یہ نہیں کہا کہ مال و اولاد پھینک دو نکال دو، نہیں، صرف یہ بتایا کہ زیادہ مفید باقیات الصالحات، باقی رہنے والی نیکیاں جو ہیں وہ زیادہ مفید، خیر عند ربک ثوابا، بدلے کے اعتبار سے اللہ کے نزدیک زیادہ بہتر، اور خیر عملا، اور امید رکھنے کے اعتبار سے، انسان مال سے امید رکھتا ہے، اولاد سے امید رکھتا ہے،
अगर आप किसी चीज से उम्मीद रखना चाहते हैं तो बेहतर उम्मीद नेकियों से होनी चाहिए। आप नेकियां करें और फिर उम्मीद रखें कि इन नेकियों का बेहतर बदला इंशाल्लाह मिलेगा। उम्मीद के एतबार से भी, बदले के एतबार से भी नेकियां बेहतर, यानी आप माल की तरफ भी तवज्जो दें, औलाद की तरफ भी तवज्जो दें, लेकिन ज्यादा तवज्जो नेकियों की तरफ दें। अगर नेकियां छोड़कर माल औलाद की तरफ तवज्जो दें फिर तो आप खसारे में हैं, और अगर नेकियों से ज्यादा माल औलाद की तरफ तवज्जो दें तब भी आप खसारे। अगली आयत सुनें, इसी को और वाज़ह करने वाली है। कुरान मजीद सूरह ताहा की आयत नंबर 81 और 82, अल्लाह तआला ने फरमाया, कुलू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम فلا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحل عليه غضبي فقد ضل واني لغفار لمن تاب وامن وعمل صالحا ثم اهتدى। ये सूरह ताहा की आयत नंबर 81 और 82। रब ताला ने फरमाया, कुलू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, जो हमने आपको अता की है उनमें से पाकीज़ा चीजें खाएं। कुलू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, हमारी अता करता चीजों में से जो पाकीज़ा चीजें हैं वो आप खाएं। वला ततग़ौ फीही, और इसमें हद से आगे न बढ़े, इसमें हद से आगे न बढ़े। बहुत वबाहती इस जुमले की हो सकती है कि खाने पीने में हद से आगे न बढ़े। पहली बात, यहाँ कमाई की भी बात चल रही है और खाने की भी बात चल रही है। आप सबका समेट लें, हलाल हराम किसी चीज की तमीज ना करें, खाने पीने में फायदेमंद नुकसान से कोई फर्क ना करें और हद से आगे निकल जाएं। अल्लाह ताला ने फरमाया, वला ततग़ौ फीही, आप खाने के मामले में, माश के मामले में हद से आगे ना बढ़े। फयहिल्लु अलैकुम ग़ज़बी, वरना आप पर मेरा गजब हलाल हो जाए। ये अल्लाह का अंदाज देखें कि रब तआला ने अपनी रहमत हमेशा हमारे लिए हलाल कर रखी है और अपना गजब अल्लाह तआला ने हमारे लिए हराम कर रखी है। जब हम शरारतें करते हैं तो अल्लाह का गजब हमारे ऊपर क्या हो जाता है, हराम। लेकिन रहमत हराम करने की जरूरत नहीं, रहमत तो आम। अल्लाह तआला जामी दरबली की एक हदीस के मुताबिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दुनिया की कीमत मच्छर के पर के बराबर भी अल्लाह की नजर में होती तो अल्लाह ताला काफिर को एक घूंट पानी ना देता। तो यहाँ पर अल्लाह की रहमत आम है, बारिश से हर कोई फायदा उठा रहा है, सूरज से हर कोई फायदा उठा रहा है, हर चीज से रहमत तो आम है। लेकिन गजब, जब इंसान अल्लाह को नाराज करता है तब अल्लाह का गजब हलाल होता है, फिर अल्लाह का। और कारण फरमाया, वला ततग़ौ फीही फयहिल्लु अलैकुम ग़ज़बी, आप खाने पीने के मामले में हद से आगे न बढ़े, सरकशी ना करें, वरना मेरा गजब आपके ऊपर हलाल हो जाएगा। वमन यहिल्लु अलैहि ग़ज़बी फ़क़द हवा, और जिस पर मेरा गजब हलाल हो गया वो गया। हवा का लफ्ज अल्लाह तआला ने इस्तेमाल फरमाया, हवा कहते हैं ऊपर से नीचे गिरने को और इतनी गहराई में गिरने को जहां से उठने का इम्कान बाकी ना रहे। तो यहाँ मुफस्सरीन ने हालात का माना लिया है, वमन यहिल अली फकत हवा, और जिस पर मेरा गजब हलाल हो गया वो हलाल बर्बाद हो गया। अगली आयत में अल्लाह ताला ने मौका दिया है, ये दोनों चीजें आपको सामने रखनी है। पहली चीज ये कि हलाल और बाकी का चीजें खाने का हुक्म है, हद से आगे बढ़ने से अल्लाह ताला ने रोकते हुए गोया के डराया है कि हद से आगे बढ़ोगे मेरा गजब हलाल हो जाएगा, और मेरा गजब हलाल हो गया तो फिर पनप भी नहीं पाओ, फिर अलाप हो जाए। आगे अल्लाह ताला ने मौका दिया, इन्नी लगफारू लिमन ताब, और मैं यकीनन तौबा करने वालों को बहुत ज्यादा माफ करने वाला हूं। अगर किसी ने अब तक हद से तजावुज किया है या मामला आज तक दुरुस्त नहीं है तो अभी देर नहीं हुई, इतनी लगफारू लिमन ताब, और बिलाशुबा मैं बहुत ज्यादा बख्शने वाला हूं तौबा करने वालों को। तौबा करने के साथ साथ तीन और शर्तें को अपनाएं, वइन्नी लगफारू लिमन ताब, मैं बहुत ज्यादा माफ करने वाला हूं जो तौबा करे उनको, वह आमना, और अपना ईमान मजबूत करे, क्योंकि जाहिर सी बात है इंसान हराम में यह भी पड़ता है जब उसका ईमान कमजोर होता है। वह आमना, वो अपना ईमान मजबूत करे, वह अमल सालिह, और नेक अमल करे, बुराइयां छोड़े, नेक अमल करे, तो मुहतदा, फिर वो हिदायत पर कायम रहे।
ये नहीं कि आज बाबा का ही कल्पित पलट गया, आज बाबा का ही कल्पित पलट गया, वो रुकना लगा फिर वो हिदायत पर बांध रहे। यानी अगर कोई तौबा करे, ईमान मजबूत करे, नेकियां करने लगे, बुराइयां छोड़ दे और फिर इसी राह पर कायम रहे, तो मैं ऐसे लोगों को बहुत ज्यादा माफ करने वाला हूँ। अब असल चीज जो मैं आप तक पहुंचाना चाह रहा था, उसके लिए एक तरमीम जरूरी है। तरमीम ये है कि अल्लाह ताला ने हर उम्मत, अल्लाह ताला ने हर उम्मत को किसी ना किसी चीज के जरिए आजमाया था, और इस उम्मत की आजमाइश जो है वो माल है। इस उम्मत की आजमाइश वो माल है। असल में एक एक को आजमाने का अल्लाह रब्बुल आलमीन का तरीका अलग अलग होता है। किसी को अल्लाह ताला खूबसूरती देकर आजमाता है, किसी को अल्लाह ताला ओहदा देकर आजमाता है, किसी को अल्लाह ताला कुछ और देकर कुछ और देकर। लेकिन पूरी उम्मत की जो कॉमन आजमाइश है वो इस उम्मत के लिए माल है। यानी इस उम्मत का हर बंदा माल से मोहब्बत जरूर रखता है। बस जिसको अल्लाह का खौफ है, अल्लाह का डर है, वो चाहता है कि हलाल जरिए से हासिल करे, और जिसको अल्लाह का खौफ और डर नहीं है, वो चाहता है जैसे मिले वैसे हासिल हो जाए। अब मसला ये है कि जब इस उम्मत की आजमाइश माल है, तो माल के बारे में इस उम्मत को और चीजों के मुकाबले में ज्यादा चौकन्ना रहने की जरूरत है। ये आजमाइश है, और आजमाइश है तो आसानी से कामयाबी मिलने वाली तो नहीं है, ज्यादा चौकन्ना रहने की जरूरत है। दूसरी तरफ आप देखें कि अल-मुअज्जिबुल कबीर लित-तबरानी के अंदर और दीगर अहादीस की कुतुब के अंदर एक रिवायत हसन दर्जे से इस तरह आती है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान का दावा, शैतान का दावा है कि साहिब माल मेरे चुंगल से तीन में से किसी एक तरीके से बच नहीं सकता। इस जुमले को समझे, साहिब माल मेरे कब्जे से तीन में से किसी एक तरीके से बच नहीं सकता। पहला तरीका ये, और फिर शैतान का ये कहना है कि मैं सुबह शाम इन तीन चीजों के जरिए साहिब माल पर हमला करूं, अपनी ही मिनट हराम, या तो मैं कोशिश करूंगा कि वो माल हराम से कमाए, और इंफाक ही की गई हफ्ते, या मैं उन्हें वहां खर्च करवाऊंगा जहां खर्च करने का हक नहीं। यानी या तो हराम से कमाई करवाऊंगा, या हराम जगह पर खर्च करवाऊंगा, या माल को इतना महबूब उसकी नजर में बना दूंगा कि जहां खर्च करना चाहिए वहां नहीं, वो हकदारों को हक भी नहीं देगा। और आपको मैं अच्छी तरह से बता दूं, जिस दौर में हमारा जी रहे, एक एक मालदार पर आप निगाह डाल कर देखिए तो आपको लगेगा कि आज के मालदार तीन में से एक नहीं, बल्कि तीन में से तीनों मामलात में शैतान के कब्जे में है, शैतान की जुगल में। हराम की कमाई, हराम जगह पर खर्च और हकदारों का हक मारना, आप मालदारों की आज की जिंदगी गुजारने का तरीका देखें, ये तीनों चीजें आपको मिलेगी। ये शैतान का दार तबरानी के अंदर हसन सनद के साथ रिवायत मौजूद है कि शैतान ने कहा कि सुबह शाम मैं मालदारों पर इन तीन तरीकों से हमला करूंगा। पहले कहूंगा आराम से कमाऊ, फिर कहूंगा गलत जगह पर खर्च करूं, फिर माल को इतना महबूब कर लूंगा कि वो हकदारों को हक देगा। आप पाएंगे कि हैरानी होगी कि एक मालदार मजदूर की मजदूरी देने में इस कदर आनाकारी करेगा कि आप हैरान हैं, अरे इतने पैसे वाला 100-200 के लिए ऐसा कर रहा है, और उनके घर में कोई फंक्शन हो जाएगा और वहां हराम तरीकों पर खर्च देखे तो आप दंग रह जाएंगे, अरे कहां से हो रहा है ये सब, ये प्री प्लांट है, पहले से शैतान ने उनके दिमाग में डाला, हराम से कमाओ, हराम में खर्च करो, जो हकदार है उनको उनका माल लो, हराम जगहों पर खर्च। उसके बाद आगे बढ़े रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हदीस की तमाम किताबों में, सही बुखारी, सही मुस्लिम और तमाम किताबों में हदीस मौजूद है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अल्लाहुम्म ज़िद अला मुहम्मदिन क़ुत, ऐ अल्लाह मेरे घर वालों को इतना रिज़्क़ अता फरमा कि बस काम चले। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है, अल्लाहुम्म ज़िद अला मुहम्मदिन क़ुत, ऐ अल्लाह आले मोहम्मद को किफायत कर जाने वाला रिस्क अता फरमा। यानी इतना रिस्क दे दे कि हम भूखे ना आए, लेकिन इतना नहीं बचे कि खुराफात की सूझ में, इतना ही रिस्क दे कि हमारे काफी हो जाए। ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ होती थी, और ये हदीस की तकरीबन तमाम किताबों के अंदर आई।
आगे देखें जाके तिर्मिजी की एक हदीस है अब फरमाते कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन असबह मिनकुम आमिनन फी सिर्बी मुआमिन फी जसदी वइंदहु कूतु यौमिन जिस शख्स ने इस हाल में सुबह किया कि वो अपना घर और अपने घर वालों के बारे में मुतमइन है किसी खौफ में मुबतला नहीं है वो अपने घर और घर वालों के बारे में मामूल और महफूज है किसी खौफ में मुबतला मुआफन सी जसद ही उसके जिस्म में कोई बीमारी नहीं है उसका जिस्म महफूज है वही दमू तो जाओगे और उसके पास एक दिन का खाना पीना भी मौजूद है तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया समझो कायनात उसके घर में समेट कर डाल दी समझो उसके घर में कायनात समेट कर डाल दी गई अब वो किसी चीज का मोहताज नहीं हर चीज उसे पास है घर और घर वालों के बारे में बेफिक्र हो महफूज हो जिस उसका बीमारियों से महफूज हो और एक दिन का खाना पीना भी जिसके पास मौजूद हो वो दुनिया समेटने वाले सुल्तान है वो आज के दौर का खैर ये तमाम आयतें और अहादीस अपने सामने रखें और अब वहां पहुंचने की कोशिश करें जहां मैं पहुंचाना चाहता हूं गुज़िश्ता 200-250 सालों से दो माशी निजाम आपस में पूरी तरह से टकरा रहे हैं दो माशी बहुत गौर से सुनने और समझने की कोशिश करें 18वीं सदी से अब तक हालांकि अब पैरेलल माशी निजाम मुकाबिल माशी निजाम दम तोड़ने को है दो माशी निजाम दो इकोनॉमिक सिस्टम गुज़िश्ता 200 सालों से पूरी तरह टकरा रहे एक इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम एक इस्लामी माशी निजाम है और दूसरा यहूदी माशी निजाम माशी निजाम का मतलब होता है कमाने खर्च करने का जो निजाम है वो एक इस्लामी माशी निजाम है एक यहूदी माशी निजाम है इस्लामी माशी निजाम में हलाल और हराम की तमीज रखने की सख्ती से तालीम दी गई है लेने में भी और खर्च करने कमाने में भी और खर्च अगर मैं इस बारे में अहादीस आप तक पहुंचाऊं तो बहुत लंबा हो जाएगा यानी इस्लाम सख्ती से इस बात का भी फोटो देता है कि आपकी कमाई का जरिया कैसा होना चाहिए हलाल और खर्च करने की जगह भी हलाल और मुनासिब जगह होनी चाहिए ये माशी निजाम हमें ये दोनों चीजों की सख्ती से तालीम देता है इस्लामी माशी निजाम में बुनियादी तौर पर एक रूह बुनियादी तौर पर एक रूह और एक मिजाज है और वो मिजाज ये है कि लोगों की जरूरतें पूरी करने को मकसद बनाए और उससे इतना हासिल कर लें कि आप मोहताज नहीं रहे ये इस्लामी निजाम का मिजाज है इस्लामी निजाम के रूह है इसीलिए इस्लाम में हर वो चीज हराम है मैं हफ्तों इस पर रोजाना बयान करके आपको समझा सकता हूं कि इस्लामी माशी निजाम में हर वो चीज हराम है जिसमें दो डील करने वाली पार्टियों में से एक की चांदी लग जाए और दूसरे का घर बिक जाए ये तमाम तरीके इस्लाम में क्या है हराम इस्लाम ये चाहते नहीं कि कोई एकदम से चमक जाए और चमकने की वजह से वो दूसरे को जाहिर सी बात है कोई एकदम से चमकेगा तो कईयों के घर बिंच कर ही चमक देखो रास्ते में पड़ी हुई चीजें तो मिलेगी नहीं तो इस्लाम की ये सारी चीजें हराम यानी इस्लामी माशी निजाम में एक मिजाज है एक रूह है कि आप दूसरों की जरूरत पूरी करें उनकी मजबूरी दूर करें उनकी जरूरत पूरी करें और पूरी करते हुए आप इतना हासिल कर लें कि आप मोहताज न रहे आपकी उजरत और आपकी मेहनत का सिला और बदला आपको मिल जाए ये इस्लामी निजाम दूसरी तरफ यहूदी निजाम में जो असल चीज जैसे रहेगा इस्लामी निजाम में हलाल कमाने और हलाल खर्च करने की तरकीब दूसरी तरफ यहूदी माशी निजाम में जिसके कब्जे में आज लगभग पूरी दुनिया है इस्लामी ममालिक में इस्लामी माशरा में वहां बुनियादी तौर पर जिस चीज को तरजीह दी जाती वो कि जैसे भी मुमकिन हो हद से ज्यादा कमाओ और हर जगह एक ही जगह 10 खर्च चाहे घर बनाते हुए चाहे खाना खाते हुए चाहे शादी करते हुए चाहे सफर करते हुए चाहे नमाज पढ़ते हुए यानी जहां कहीं भी खर्च करो तो
एक से अगर काम चल जाए तो एक से मत चलाओ बल्कि दस मत चलाओ। क्यों? क्योंकि यहूदी माशी निजाम का मिजाज ये रूह ये है कि जब तक आपकी जरूरत बढ़ेगी नहीं तो खर्च कैसे बढ़ेगा, और जब तक खर्च नहीं पड़ेगा तो आप बहुत ज्यादा कमाने के पीछे लगोगे कुछ। और आपको पता है जब आप बहुत ज्यादा कमाने के पीछे लगेंगे तो हर कोई जब बहुत ज्यादा कमाने के पीछे लगेगा तो सिर्फ एक दूसरे को नुकसान पहुंचेगा, एक दूसरे को नुकसान। मैं बहुत तफसील से ये बातें समझा सकता हूं, अभी मैं सिर्फ इशारा से समझाना चाह रहा हूं। ₹5 में अगर सबकी जरूरत पूरी हो जाए तो सभी 5 की कोशिश करेंगे, और अगर 500 में सबकी जरूरत पूरी हो तो फिर सब जुड़े हुए, तो सभी एक दूसरे से है ना। अगर 5 हासिल करना है तब भी एक दूसरे से, और 500 हासिल करना है तब भी एक दूसरे से। लेकिन इस्लामी माशी निजाम हमेशा आपको तलकीन करता है कि आप परेशान नहीं है, आप बदहाल नहीं है, दो वक्त की रोटी मिल रही है ना, गनीमत है, काम चल रहा है आपका, गनीमत है, भूखे नहीं मर रहे, तन में लिबास है, ढकने को छत है, बहुत है। आप दूसरी तरफ यहूदी माशी निजाम ये कहता है अच्छा आपके पास दो ही कमरे का घर, 4 कमरे का घर नहीं, क्यों नहीं? आइए हमसे लीजिए, हम है ना, यानी किसी भी हालत में आप हैं वो पहले आपको फोन कर करके, ईमेल कर करके, मैसेज कर करके, टीवी में दिखा दिखाकर, अखबार में दिखा दिखाकर आपको ये महसूस कराएंगे कि अगर आप वक्त के अंबानी भी हो तो आप बता दें क्यों आपके पास दो कमरे का घर क्यों, अच्छा आपके पास सिर्फ 2 महीना बाद 4 महीने नहीं, क्यों नहीं? आइए हम है वो आपकी जरूरत पूरी करने के लिए आपको बुला रहे हैं, आपका उन्नति कर रहे हैं, बस आप तो भोले भाले, आपको लगता है अरे बड़ी फैसिलिटी दे रखी है इन्होंने, बड़ी सहूलत, वो आपको कौन है, अप्पा है, दादा है, नाना है, मामा है, कौन है जो आपकी सहूलत के लिए बैठे हुए, आपको बेवकूफ बनाकर वो अपना उन्नति कर करने के लिए बैठे हुए हैं, उनको सिर्फ अपने मफाद से जरूरत है, और उनको जब तक मफाद हासिल नहीं होगा जब तक वो आपको मजबूर महसूस नहीं करता। आप हिंदुस्तान में, आपके बच्चे हिंदुस्तान में पढ़ते हैं, ऑस्ट्रेलिया में उनके भी क्यों नहीं पढ़ते, आइए हम बैठे, हम बैठेंगे, आपके पास मकान नहीं है, आपके पास गाड़ी नहीं है, आपके पास बड़ा सा बिजनेस नहीं है, आपके पास फैक्ट्री नहीं है, आपके पास बना नहीं, सुबह शाम आपको जरूरत महसूस कराते रहेंगे और महसूस कराएंगे कि आप सबसे बड़े भिखारी हो, आपसे बड़ा भिखारी दुनिया में कोई नहीं है, जब तक आप उनसे जल नहीं लोगे, जब तक आपको जरूरत की रोटी। यहां इस्लामी माशी निजाम आपको तलकीन करता है कि आप सबसे ज्यादा खुशहाल है। मैंने जामी तिर्मिज़ी की हदीस सुनाई, अगर आप अपने घर वालों के बारे में महफूज हैं, अगर आपका जिस्म सेहतमंद है और एक दिन की खुराक आपके पास है तो आपके घर में अल्लाह ने दुनिया उड़ा दी। इस्लामी माशी निजाम यहां पर तसल्ली मिली, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया। पूछिए आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा से जो बताती है कि एक चांद देखते फिर एक चांद देखते फिर एक चांद देखते मुसलसल 2 महीने गुजर जाते और हमारे घर में चूल्हा नहीं लगता, खजूर और पानियों पर हम गुजार करते। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर की चटाइयों पर सोकर चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ हाथ के पर, मैं ये नहीं कहता कि आप 2 महीने चूल्हे पर चलाइए या खजूर की चटाई में सोइए या खजूर के छालों से भरे हुए तकिए इस्तेमाल करिए, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि आसाइश और सहूलतों के चक्कर में आखिरत को बर्बाद ना कर लीजिए, आखिरत को बर्बाद ना कर लीजिए। क्योंकि एक तरफ ये माशी निजाम है, हर जगह आ देखिए, अगर आप अपने घर में नजर डालें जो खुशहाल घराने हैं उन्होंने अपने घर में इतनी सारी चीजें ऐसी कर रखी हैं जिसकी कोई जरूरत नहीं है, बस समाज ने उनको समझा दिया कि ये नहीं करोगे तो तुम्हें खुशहाल और मालदार माना ही नहीं जाएगा, खुशहाल और मालदार माना ही नहीं जाएगा, फिर तो तुम गरीब माने जाओगे। और फिर उन्होंने जो किया है और उसके बाद तमाम चीजों में आप देखें ये इस्लामी माशी निजाम और यहूदी माशी निजाम का क्लैश गुज़िश्ता 200 सालों से चल रहा है। और आज बदकिस्मती और अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि मुसलमानों ने इस तरह यहूदी माशी निजाम को अपना लिया है कि आज इस्लामी माशी निजाम दम तोड़ रहे, दम तोड़ने को कोई बंदा ऐसा नहीं दिखता है जो एक
मामूली रिस्क पर खुशी खुशी गुजर बसर कर लेना चाहता हो लेकिन हराम से बचने को अहमियत दे या हलाल की कमाई पर फोकस करे या अपने आप को दुनिया वालों से कंपेयर करने के बजाय साफ फोकस आखिरत पर करे। अगर कोई करना ही चाहता है तो उसका सगा भाई नहीं करने देता, उनके वालिद नहीं करने देते, उनके बच्चे नहीं करने देते, उसकी बच्चियां नहीं करने देते। पूरी तरह से इस्लामी मानसिक निजाम कमजोर हो चुका है। क्यों? क्योंकि वही दिखावा, वही नुमाइश, वही दुनिया परस्ती और वही मोहताजगी के पैमाना हमारे जहनों पर डाले जाते हैं। और उसके बाद आप देखें, आपको बाजार में जाए नजर आएगा कि मुसलमानों के बड़े बड़े कारोबार हैं माशाल्लाह, बड़ी खुशी होगी कि मुसलमान बड़े खुशहाल हैं। एक एक से पूछें तो तमाम के कारोबार की बुनियादें यहूदी मानसिक निजाम से जुड़ी हुई। क्या कहेंगे आप? हलाल कह देंगे कि सब के सब जुड़े हुए इसलिए हलाल हो गए। कितने आपने कहा था कि आप इतने बड़े बड़े कारोबार करें हराम से शुरुआत करें? लेकिन नहीं, किसने कहा था? मैं बताऊं, यहूदी मानसिक निजाम ने कहा, यहूदी मानसिक निजाम ने कहा था। आज हमारे नौजवान जब माश की फिक्र की उम्र को पहुंचते, बहुत अच्छी तरह से 20 और 30 साल के दरमियान के हमारे जो नौजवान साथी वो अच्छी तरह समझ लें, जब 20-30 की उम्र में माश की फिक्र पहली बार हमारे जहन में आती है तो 500 काम तो हम खुद ही अपने ऊपर हराम कर लेते हैं। बस समझ में नहीं आया, 500 हलाल काम हम खुद ही अपने ऊपर क्या कर लेते, हराम कर लेते। क्या मतलब हुआ? 10वीं कर ली है, 12वीं कर ली है, किसी ने ग्रेजुएशन कर लिया है, अब वो रास्ते में खड़े होकर फल बेचे, ये तो उसने खुद ही अपने ऊपर हराम कर लिया। मेरे लिए तो ये हराम है, पढ़ लिख के मैं ले करूंगा, अल्लाह ताला ने हराम किया। बस उन्हें वो कहीं किसी की मदद करके कुछ पैसे कमा ले, हराम। अरे पढ़ लिख कर मैं हेल्प नहीं करूंगा। अब उसको अपने मैयार के मुताबिक काम चाहिए, उसको अपने मैयार के मुताबिक काम चाहिए जिसमें पर्स भले से खाली हो लेकिन टाई पहनकर टीमी के लिए बिठा दिया जाए। बस जूते और टाई में कहीं बिठाया जाए, भले से उनकी जेब से 10 रुपए ना हो लेकिन देखने वाले सेल्फी लेकर जब वो स्टेटस पर लगाए तो देखने वाले कहें भाई क्या गजब की इसकी पहुंच है, जमाना बहुत बड़ा। तो हजारों चीजें तो खुद ही अपने ऊपर हराम कर लिए। अब जाहिर सी बात है, हराम नहीं तलाश करेगी तो क्या तलाश करेगी? पिछले दिनों जो दो चैलेंजेस मैंने फेस किए हैं वो दोनों चैलेंजेस मैं अब आप तक पहुंचा रहा हूं। एक चीज नेटवर्क मार्केटिंग सिस्टम, देखिए नेटवर्क मार्केटिंग सिस्टम है कि आप कोई एक प्रोडक्ट बेचने के लिए नेटवर्क मार्केटिंग सिस्टम से जुड़ते हैं कि आप प्रोडक्ट खरीदें, उसके बाद आप और अपने नीचे बंदे तैयार करें, वो अपने नीचे बंदे तैयार करेंगे, वो अपने नीचे बंदे तैयार करेंगे और आपके नीचे जितने तैयार होते चले जाएंगे उन सब की कमाई का कमीशन आपको मिलता चला जाएगा। और यहूदी माशी निजाम को बहुत तवज्जो से मेरा यह जुमला था, यहूदी माशी निजाम को इस्लामी माशी निजाम के अलावा दुनिया के किसी भी माशरे से खतरा है ही। बात समझ में आई? यानी एक शख्स अगर हिंदू है और उनके सामने कोई प्लान पेश किया जाए तो वो सिर्फ सुटेबल और नहीं सुटेबल देखता है, हलाल हराम का कोई मतलब है, यानी वहां क्लैश करते ही। लेकिन जब एक मुस्लिम नौजवान के सामने कोई प्लान लगाए तो फौरन भागे भागे अपने आलिम के पास जाता है और पूछता है कि शेख ये बताइए कि ये हलाल है क्या? तो उनको खतरा कहां से? तो वो पहले तो ऐसे प्लान करते हैं ताकि उलमा भी कच्चा खा जाए कि हराम कैसे खरा तो डिजाइन इस तरह से करते और फिर इस तरह के उलमा झट से मिल जाते हैं जो उन्हें तो पहले से वो फतवा लिया हुआ या हलाल और ग्रीन मार्क करके फिर नौजवानों के सामने पेश करते। और उसमें यकीन मानिए जितने लोग नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़े हुए हैं जिनके सामने कोई एग्जीक्यूटिव आया होगा, मैं एक चीज अच्छी तरह महसूस करा देना चाहता हूं, जब भी आपके सामने कोई नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़ा हुआ बंदा आएगा वो दो चीजें आपके सामने इस तरह रख देगा कि आपके पास इस तरह की गुंजाइश है। सबसे पहले तो वो कामयाब लोगों का कैटलॉग, सबसे पहले वो कामयाब
लोगों का, यानी उनकी कंपनी से काम करते हुए कुछ महीनों में कितने लोग करोड़पति बन गए, अरबपति बन गए, कोई कार में मोहम्मद करके खड़ा होगा और कोई गोल्ड पेट्रोल टाइम में अपनी बहुत शानदार ऑफिस के सामने खड़ा होगा। मेंटली आपको वो ये महसूस कराते हैं कि अब तुम्हारे हाथ में है, छह महीने में इस तरह बनना चाहते हो या जिंदगी भर भिखारी रहना चाहते हो। तो मेंटली पहले गुलाम बन लेते सबसे पहले कैटलॉग ध्यान दे दो, ये बड़ा साहब है और इनकी आज 3 लाख की महान आमदनी, 4 लाख की महान आमदनी, 5 लाख की महान आमदनी, और ये देखो ये भी, और ये देखो ये भी, और ये देखो ये बड़ा। सबसे पहले तो आपके दिमाग में ताले घूमने लगे कि कुछ महीनों की बात है बस, और मेरी मेरे कदम जो है वो काय में होंगे, मर्सिडीज में होंगे, और मेरा अपना घर होगा और फला होगा फला, अभी आपके दिमाग में। और दूसरी चीज, जो भी प्रोडक्ट हो चाहे कुछ भी हो, वो कहेंगे ये डायरेक्ट आज जंगल से उतरा हुआ है, इसका तो कोई साइड इफेक्ट ही नहीं है, और जो इसको ना ले उससे बड़ा बेवकूफ हो। फार्मूले की जो चीजें बाजार में बिक रही तो वो सब रद्दी है, कचरा है, और जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं ये तो बस अमृत है। शायद आपको मैं एक चीज आप लोगों ने सुनी होगी, आज से तकरीबन 15 साल पहले 2005-06 की बात कर रहा हूं मैं, एक नेटवर्क मार्केटिंग के जरिए प्रोडक्ट सामने आया था, मैंने खुद देखा उसको, इंडियन नोनी करके एक प्रोडक्ट था उस वक्त 2005-06 में, वो 1 लीटर का बॉटल 1000 रुपए का आता था, और कंपनी वालों का दावा यह था कि कायनात की सारी बीमारियों का इसमें इलाज है, और जो बीमार नहीं है वो भी पीजिए ताकि आगे वो बीमार नहीं, यानी कोई बचे नहीं, सभी पी लें बस, और जो नहीं पीएगा उससे ज्यादा नुकसान कर कोई। मेरे करीबी रिश्तेदार इसमें जुड़े और उन्होंने बहुत बहुत तो लोगों से इतना कला बना पड़ा, मुझे एक साथ समझाने आए थे, मैंने उनसे सिर्फ इतना कहा कि अगर इसमें बीमारियों का इलाज है तो लोग बीमारियों का इलाज करने हॉस्पिटल जाते हैं, आप हिंदुस्तान के तमाम हॉस्पिटलों को ये बॉटल थोड़ी बरामद कर देते ताकि तमाम मरीजों को इलाज हासिल हो जाएगा। मुझे बेवकूफ बनाने की मांग, मुझे आप बेवकूफ बनाए, मैं आपके नीचे 10 को बेवकूफ बनाऊ, वो बेवकूफ बनाए, अगर इसमें इलाज है तो जहां इलाज के लिए लोग जाते वहां क्यों नहीं पेश करते आप। तो मैं आज तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि हमारा मिजाज, हमारे नौजवानों का मिजाज कोई बन रहा है कि हमारे नौजवान चाहते क्या है, हमारे नौजवान मेहनत नहीं चाहते, हमारे नौजवान छोटे छोटे काम जो होनी तय करनी होनी चाहते, तार जो करते करते थक गए हैं वो अब उन्हें जो है बॉर्डर लगाकर स्कूल फूट से बाहर निकलने का दिल कर रहा है, और निकले कैसे, तो बस इन लोगों ने ये देखे। एक बात मुझे बताइए कि नेटवर्क मार्केटिंग में कोई कुछ भी बेचे और आपको करोड़पति अरबपति बनाने का ख्वाब देखे, मुझे बताइए कि ये जो उम्र दादा बैठा हुआ है जिसने ये बिजनेस शुरू किया, उसके साथ आपकी रिश्तेदारी क्या है? फिर मैं कहूंगा वो आपके दादा है, नाना है, मामू है, चाचा है, खालू है, कौन, कोई नहीं ना। अगर वो कोई नहीं है तो वो आपको बनाने की मेहनत में लगे हुए या खुद किसको बनाने की मेहनत में लगे? आपको लगता है कि वो आपको बना रहे हैं? हमेशा लोगों को लगता है कि बैंक वालों ने हमें सुधार दिया, बैंक वालों ने आपको सुधारा। हर तिमाही में वो अपना रिपोर्ट पेश करते हैं और कोई तिमाही ऐसा नहीं जाता जिसमें कई सौ करोड़ का मुनाफा नहीं हो रहा, कई सौ करोड़ की हर तिमाही में मुनाफा हो रहा है, और सुधर आप है। आप उन घरों में जाकर देखिए जहां वहां से कर्ज लेने के बाद अपने कारोबार बढ़ाने की कोशिश करते हैं, नस्ल दर नस्ल के नानक घरों का पीछा नहीं छोड़ दी, नस्लें तबाह और बर्बाद हो जाती जो एक बार होंगे, लेकिन उनके जुमले इतने मीठे और इतने, बस हमारी जबान में थोड़ी सी कड़वाहट है कि जब हम नाजायज कहते हैं, हराम कहते हैं, रोकना चाहते हैं तो बड़े जुमले हमारे सब हो जाते हैं, वहां तो मुस्कुराहट की आपको इजाजत ही मिलेगी, वहां मुस्कुराहट की इजाजत ही मिलेगी, मुस्कुराने के उनको पैसे दिए जाते हैं कि जो आपके सामने आए आप मुस्कुराहट के साथ उनका इस्तकबाल करें, और महाना आपको मुस्कुराने की सत्ता भी है। बस हम कह रही है, तो मैं ये कहना चाह रहा था कि आप शॉर्टकट में एकदम से ईमानदार बन जाने के लिए ऐसी किसी भी मामलात में ना फंसे जहां से यहूदी निजाम मजबूत हो रहा हो, इस्लामी निजाम कमजोर हो रहा हो, आप दुनिया परस्त बन जाएं, आप शहवत परस्त बन जाएं, आप दिखावा परस्त बन जाएं,
जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से और पुराने जमाने से जो तिजारती जो कारोबार चली आ रही है उनके साथ जुड़े। और मैं आपको बताऊं असल तिजारत जो दुनिया में है वो इंसान की बुनियादी चीजों से जुड़ी हुई तिजारतें, खुराक से जुड़ी हुई तिजारतें, लिबास से जुड़ी हुई तिजारतें, रिहाइश से जुड़ी हुई तिजारतें, इलाज से जुड़ी हुई तिजारतें, ट्रांसपोर्टेशन से जुड़ी हुई तिजारतें, ये इंसान की वो बुनियादी जरूरतें हैं जिनके बगैर इंसान का गुजारा मुश्किल होगा। इन तिजारतों से जुड़े हुए हैं वो इंसान की जरूरतें पूरी कर रहे हैं, वो इंसान वो मखलूक की खिदमत कर रहे हैं। और आज दुनिया में सबसे बड़े बिजनेस क्या हैं अगर आपको बता दिया जाए तो आपकी आंखें फटी की फटी रहेंगी। इंटरटेनमेंट दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेस है। किसने आपको बताया कि इंटरटेन इंसान की बुनियादी जरूरत है? बात नहीं समझ में आएगी, शायद कभी समझना चाहें तो समझ जाएंगे। आज दुनिया में इंटरटेनमेंट सबसे बड़ा बिजनेस है, उससे बड़ा कोई बिजनेस नहीं। क्या क्यों किसने करार दे दिया कि इंटरटेनमेंट हमारी जिंदगी के लिए जरूरी है? इतना सा गुस्सा आए तो आपको इंटरटेनमेंट चाहिए, थोड़ा सा तनाव आइए तो आपको इंटरटेनमेंट चाहिए, हर जगह आपके लिए जरूरी करार दे दिया गया। आप क्वालिटी टाइम स्पेंड करना हो तो आप नाचने गाने वालों को देखें, उनको देखें, आपका क्वालिटी क्या क्वालिटी टाइम है। अल्लाह के जिक्र में दिलों को इत्मीनान नहीं है। आप अपने दिलों को इत्मीनान देना चाहते हो तो इत्मीनान देने के लिए अल्लाह का जिक्र। एक बात तन्हाई के बैठकर आप भर का कलाम पढ़ो या अल्लाह ताला की तस्वीर और तहरीर करो, फिर देखना आपके दिल को कितनी ताजगी और कितनी कवानाई हासिल होती है। आपको इन तमाम चीजों में अगर इंटरटेनमेंट दिखेगा तो जाहिर सी बात है वही चीजें फरमा दी। कुल मिलाकर हलाल और हराम की बात नहीं कर रहा था, मैं ये कह रहा था कि आप इस्लामी माशी निजाम के मिजाज और रूह को समझें और इस्लामी माशी निजाम को तकबीर दें। यहूदी और सूदी माशी निजाम को तकबीर देने वाले इमाम आप हर चीज न करें। दूसरी जो चीज मुझे आप तक पहुंचानी थी वो है इंस्टॉलमेंट पर सामान हासिल करना। असल में मैंने पहले ही बताया था कि सूदी माशी निजाम का मिजाज ये रूह ये है कि वो हमेशा आपको जरूरतमंद महसूस कराएंगे कि आपके घर वॉशिंग मशीन तो नहीं, तो मेरे पास पैसा नहीं। अच्छा पैसा नहीं, आप परेशान हैं, हम क्यों करते हैं, आइए हम दिलवा दे, आप तो थोड़े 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 करके हमें दे देना, इतने इतने तो दे सकते हो ना, एक साथ आप इतने पैसे थोड़े थोड़े करके दे। हाँ 10,000 की चीज होगी तो आप उसे 15,000 दे देना, थोड़े थोड़े करके दोगे ना, हम आपको सहूलत दे रहे हैं। आप जो बाइक नहीं, अरे बाइक नहीं, आप ऐसी साइकिल पर चल रहे, अरे बहुत पीछे रह गया, आइए बाइक लीजिए, आपके पास पैसे नहीं तो क्या होगा, मैं तो हमसे पैसे लीजिए, बस हमें 50 या 80 दे देना। कार नहीं है आपके पास, 3 लाख रुपए कार ले लीजिए, पैसे हमसे लीजिए, आप हमें 5 लाख दे दीजिए। इतने हाई परसेंटेज इंटरेस्ट हो गए हैं कि बैंक क्या तसव्वुर नहीं कर सकते। खैर कि इंस्टॉलमेंट पर चीजें लेने का मामला क्या है, ये दोनों तरह से आप समझें। इस्लाम में बहुत गहरी बातें हैं, तवज्जो के साथ नहीं सुनेंगे तो शायद समझ में दुश्वार। इस्लाम में बैंक और रिबा यानी कारोबार और सूद, इन दोनों चीजों में सिर्फ एक लकीर का फर्क है। अगर वो लकीर इधर है तो वो कारोबार है और उधर है तो वो सूद है, और कारोबार है तो हलाल है और सूद है तो सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि यहूदी कहते थे इन्नमल बैउ मिथ्लु रिबा, कि बै कारोबार भी तो रिबा की तरह, रिबा में भी हम मुनाफा कमाते और कारोबारी कारोबार से भी। उन्होंने कहा इन्नमल बैउ मिथ्लु रिबा, उन लोगों ने कहा कि बै और कारोबार जो है वो भी तो सूद की तरह है, हम इससे मुनाफा कमाते हैं, रोजे बनाओ। अल्लाह ताला ने उनको कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ एक जुमला कहा वो अहल्लल्लाहुल बैअ वहर्रमर रिबा, हालांकि अल्लाह ने बैअ को हलाल करार दिया और रिबा को, अगर दोनों सेम होते तो अल्लाह ताला ने एक को हलाल और एक को हराम क्यों करार दिया? तो तुम्हारी बातें अपने पास रखो, अल्लाह ने अगर एक को हलाल और एक को हराम करार दिया तो दोनों एक। अब दोनों में फर्क कितना सा है, एक शख्स रकम के जरिए कोई चीज खरीद फिर उस चीज को बेचकर मुनाफा कमाए, ये कारोबार, ये
कारोबार रकम के जरिए चीज खरीदे, चीज बेचकर मुनाफा कमाए, ये कारोबार है, ये बैंक। एक शख्स रकम इस्तेमाल करके रकम कमाए, दरमियान में कोई चीज नहीं हो, रकम पर मुनाफा कमाए, रकम पर रकम कमाए, ये जरूरी है। फर्क समझ में आया? सिर्फ इतना, सिर्फ एक जिन्स का फर्क है। अगर आपकी रकम और मुनाफे के दरमियान जिन्स है, प्रोडक्ट है, तो ये बड़े है और ये कारोबार है और ये हलाल है और इसमें बरकत नाजिल होगी। और अगर आपकी रकम पर रकम बढ़ रहा है तो ये सून है, ये हराम है और इससे बरकत मिटती है। और इसका सबसे मामूली गुनाह ये है कि इंसान अपनी सगी मां से बदतर है, ये रिबा। अब आप कोई चीज खरीदने जा रहे हैं, आपके पास पूरी कीमत है, एक तीसरी पार्टी वहां टेबल डालकर बैठी हुई है, वो कहती है हाँ कितने पैसे हैं आपके पास, 80,000 की चीज खरीदने जा रहे हो, 30,000 है, चलो 30,000 कर। अब उन्होंने आपके बाकी मानदा 50,000 रुपए कंपनी को दे दी, यानी मैं सिंपल लफ्जों में समझाऊं, आपको एक बाइक लेनी है जिसकी कीमत 80,000 रुपए, आपके पास 30,000 रुपए, एक बजाज फाइनेंसर या मोटर फाइनेंस वाला या कोई भी फाइनेंस करने वाली कंपनी ऑलरेडी वहां शोरूम, जितने शोरूम पे आप जाए वहां पहले से वो टेबल डाल डाल के बैठे हुए हैं और आपको लगता है कि वो उन्हीं के बंदे, उनके नहीं है, वो तो अपना कारोबार अलग करते हैं। अब बाइक कंपनी जो है 1 रुपए कम में आपको सामान नहीं देगी, वो कहते हैं ठीक है आप बाइक ले, 30,000 आपने दिए, 50,000 उन्होंने दिए, गोया के फाइनेंस कंपनी ने 50,000 आपको कर्ज क्या दिए, क्योंकि बाइक कंपनी को तो आपने पूरी कीमत दे दी, आज थोड़ी अपनी तरफ से और बाकी और आपने बाइक दे। अब आप उसकी किस्त भर रहे, आप किस्त जो है बाइक कंपनी को नहीं भर रहे, वो जो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कंपनी है जिन्होंने आपको कर्जा दिया है और कर्जा पता भी नहीं चला आपको, क्योंकि इधर से इधर चला गया, आपको लगता है कि बाइक कंपनी को ही आप दे, आप कंपनी को किस्त नहीं भर रहे, आप फाइनेंस कंपनी को भर रहे, 50,000 दिए तो उन्होंने आपसे 75,000 वसूल कर दिए, तो आपने 25,000 जो एक्स्ट्रा दिए वो क्या दिए, क्या दिया सूद, उसने 50,000 दिए और ऊपर से 80,000 ले लिया, 75,000 ले लिया, रकम पर मुनाफा ले लिया, सामान तो जिसने बेचा था उसको इससे कोई मतलब था ही नहीं। हाँ, उलमा इकराम ने इंस्टॉलमेंट पर हलाल की शक्ल ये बताई है कि बेचने वाली कंपनी और खरीदने वाला खरीदार, इन दोनों के बीच में कोई तीसरी पार्टी नहीं हो, बेचने वाली कंपनी चाहे नकद और उधार पर कीमत सेम रखे या अलग रखे वो उसकी मर्जी है। अगर कोई कंपनी अपना सामान किस्तों पर बेचती है और उनके दरमियान कोई थर्ड पार्टी नहीं है बल्कि वो ही बेचती है, फिर आप जिस बय पर राजी हो जाए, नकद पर राजी हो जाए या किस्तों पर राजी हो जाए, तो शर्त यह है कि एक महफिल में मामला तय हो जाना चाहिए, दूसरी बात यह है कि मामला बिल्कुल वाजे होना चाहिए, यानी कितने महीने में अदा करते हैं ये बात बिल्कुल वाजे होनी चाहिए, कितनी अदा करनी है ये वाजे होनी चाहिए, और अगर थोड़ी सी ताखीर हो जाए तो उस पर कोई जुर्माना नहीं होना चाहिए, क्योंकि लेट फीस जो है वो रकम पर जुर्माना है, जुर्माना कोई नहीं होना चाहिए। अगर ये शराइत पाए जाते हैं तो खरीदने और बेचने वालों के दरमियान किस्तों में सामान खरीदना शरीयत की रूप से हराम नहीं है, लेकिन अगर आपको दरमियान से कोई फाइनेंस करके दे रहे हैं और आप उनको इजाजत रकम अदा कर रहे हो तो वो हराम। अब बात समझ में आई? यहां भी मैं कहना ये चाहूंगा कि अगर हम अपनी जरूरतों को जहन के अखबार से कम करें तो शायद हमें इसकी भी जरूरत नहीं पड़े। याद रहे कि ये सारी चीजें क्यों ईजाद की जाए, ये सारी चीजें जो हमारे 60 साल की उम्र के हमारे मोहतरम लोगों की उसको पता होगा कि 8 से 50 साल पहले बिल्कुल सिंपल से कारोबार होता था, खरीद कर लाओ और उसके बाद हर कारोबारी को अपने अपने फील्ड के बारे में पता है, ऐसी ऐसी मतलब अलग अलग प्लानिंग दाखिल की गई कि मेरे पैसे ले लो थोड़े दिन में इतने दे देना, 20 दिन में अदा करोगे इतने, 25 दिन में अदा करोगे इतने, फला को इतने फला, अच्छी तो वही चीजें हमारे सामने सवाल के तौर पर आती है, यानी हर कोई कहीं ना कहीं लगा हुआ है कि किसी ना किसी तरह से मैं भी सेम
मालूम है कि दाखिल हो जाऊं मैं भी फना हो जाऊं, लिहाजा ये सभी चीजें इंस्टॉलमेंट पर और फना फना चीजें अगर ये एक्स्ट्रा रकम ले लेंगे तो सर्विस चार्ज के नाम पर ले लेंगे, 0% इंटरेस्ट पर आपको सामान देंगे। भाई 0% इंटरेस्ट पर आप सामान देना चाहते हो तो विदाउट इंटरेस्ट क्यों नहीं कहते, 0% क्यों कहते, नहीं समझे आप क्यों नहीं कहते कि मैं विदाउट इंटरेस्ट दे रहा हूं, मैं 0% इंटरेस्ट पर, यानी इंटरेस्ट के नाम पर कुछ लिया जाएगा बाकी और नाम पर विदाउट इंटरेस्ट कभी आज तक निकाल नहीं होगा। अब हमारी बेवकूफी देखें और जो मैनेजमेंट करने वाले हैं उनकी अकलमंदी देखें, आपसे ये कहा जाएगा कि आप 555 रुपए का रिचार्ज कर लें और 3 महीने तक सब कुछ मुफ्त पाएं, बात समझ आ रही है, अगर 3 महीने तक सब कुछ मुफ्त है तो ये 555 रुपए में हमने क्या खरीदा, नहीं समझ में आई मेरी बात, अगर 3 महीने तक सब कुछ मुफ्त मिल रहा है तो ये 555 रुपए हमने किस बात के लिए, 555 रुपए में हमने 3 महीने तक बात करने और डेटा इस्तेमाल करने का हक खरीदा, तो मुफ्त का लग बीच में कहां से आते, हमसे रकम ली गई और उसके बदले हमें सहूलत मुहैया की गई, फिर लफ्ज मुफ्त, ये मुफ्त कहां से, बस इंसान की मेंटेलिटी है कि वो मुफ्त अगर कहीं लिखा हुआ दिख जाए, और आपको हैरानी होगी कि 3 महीने तक वगैरह वगैरह छोटे छोटे वर्गों में लिखा होगा और लफ्ज मुफ्त इतने बड़े में लिखा होगा कि अगर आपकी नजर कमजोर है तब भी उसी पर, इंसान की फितरत है कि मुफ्त अगर कुछ दिख जाए तो भूख नहीं हो तब भी चार दिन खा ले, अगर खाना मुफ्त का मिले तो भूख नहीं हो तब भी, और इसी मेंटेलिटी के तहत वो ऐसा करते हैं। बहरहाल कुल मिलाकर मैं ये समझाना चाहता था कि इस्लामी माशी निजाम के मिजाज और रूह को समझने की कोशिश करें और अपनी जरूरतों को अपनी लग्जरीज को समझने के लिए कम से कम में जिंदगी गुजारने की कोशिश करें। याद रहे कि इतनी चीजों की जरूरत आपको नहीं है, ये तो दिखावे की दुनिया ने आपके जहन में जरूरत बनाकर डाल दी, महदूद जिंदगी आप गुजारेंगे, बिना शुबा कयामत के दिन आपको हिसाब किताब में आसानी होगी, जितनी आपकी दौलत बढ़ जाए जितना आपका खर्च बढ़ जाए उतना ही हिसाब किताब आपका मुश्किल हो जाएगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मामूली रिस्क की दुआ फरमाते थे कोई तो बात होगी, कोई तो बात होगी, सही मुस्लिम की हदीस है कि गरीब मुसलमान मसाकीन मुसलमान मालदारों से 500 साल पहले जन्नत में चले जाएंगे, ऐसा नहीं है कि ये मालदार जो 500 साल बाद में जाएंगे ये गुनहगार होंगे, नहीं, ये वो मालदार होंगे जो 100% अल्लाह की शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारे हुए होंगे, लेकिन उनके वही खाते इतने ज्यादा होंगे कि हिसाब पकड़े कहीं नहीं जाएंगे, क्योंकि मुकम्मल शरीयत की पाबंदी पर गए होंगे लेकिन पकड़े कहीं नहीं जाना, वही खाते पूरे होंगे तब भी जाएंगे, तो वही खाते राइट टिक लगने में ही 500 साल लग जाएंगे, 500 साल लग जाएंगे। तो मैं नहीं कहता कि आप गरीब रहें मोहताज रहें या दूसरों के सामने हाथ फैलाने वाले रहें, बस हाथ फैलाने से अल्लाह ताला बचा ले और इतना रिस्क हासिल हो जाए कि मोहताज ना हो और ना ही इतनी रकम आपके पास कभी जमा हो कि ये सोचना पड़े कि भाई कहाँ उड़ाऊं कहाँ खर्च करूं कहाँ करूं, इतना भी ना हो, ये दुआ किया जाए और फिर हालात जरिए से अल्लाह की रजा तलब करते हुए किसी को दौलत मिल रही है तो कमाए और अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, अल्लाह के दीन को बुलंद करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजामंदी के रास्तों में इस्तेमाल करके अपने लिए बाकियात सालेहात जमा करें, आखिर के लिए जमा बाकी रहने वाले नेकियां जमा करें, लेकिन ये जो दिखावे की दुनिया है इसमें आप लोगों के फेंके हुए जालों में जो ट्रैप आप हमारे नौजवानों के सामने फेंके जाते हैं शॉर्टकट में अरबपति और करोड़पति बनने वाले रास्ते आप हाथ जोड़े, मैं मेहनत कर लूंगा, मेहनत करने वालों के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद जुड़ी मेहनत कर लूंगा, लेकिन ये समझौते नहीं करूंगा कहीं ये करना पड़ रहा है कहीं वो करना पड़ रहा है कहीं झूठ बोलना कहीं बेहयाई करना पड़ रहा है कहीं कुछ नहीं। और दूसरी चीज ये है कि जो भी चीजें आपको जरूरत लगे तो आप तय करें क्या वाकई ये जरूरत है, अगर है तो आप सहूलत के लिए करें कोई हर्ज नहीं, लेकिन अगर जरूरत नहीं है तो गैर जरूरी अपनी जरूरतें बढ़ाकर अपने ऊपर दुश्वारियां नहीं बढ़ाएं। अल्लाह ताला हम तमाम को इस्लामी माशी निजाम को मजबूत करने की तौफीक दे, अल्लाह ताला हम तमाम को इस्लामी माशी निजाम की रूह और मिजाज समझने की तौफीक दे, अल्लाह ताला हम सबको
हलाल कमाने की तौफीक अदा फरमाए, सिर्फ अल्लाह की रजा वाली जगहों पर खर्च करने की तौफीक अदा फरमाए, हमें नाजायज और हराम जगहों पर खर्च करने से भी महफूज रखे और हराम जराए से माल जमा करने से भी महफूज रखे। समाज और माशरे में जितने भी लोग बीमार हैं, अल्लाह ताला उनको शिफा कामिला आजिला दायमा और नाफे नसीब फरमाए, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियां दूर हो, जो मकरूज हैं उनके कर्ज की अदायगी की सूरत पैदा हो, जो लोग बेरोजगार हैं अल्लाह ताला उन्हें हलाल और पाक रिज़्क अता फरमाए, जिनके रिज़्क में तंगी है खुशहाली पैदा फरमाए। अकुल कौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।